गहरे सब्ज जंगल में दो तोते मिट्ठू और टीटू ऊंचे दरख्त पर एक घोंसले पर रहते थे। मिट्ठू बहुत सुस्त था और आराम करना ज्यादा पसंद करता था, जबकि टीटू मेहनती और फुर्तीला था। हर रोज टीटू दूर जाकर खाना लाता और मिट्ठू खाता। एक दिन तूफान आया और इनका सारा जमा किया हुआ खाना उड़ा ले गया। टीटू फौरन खाना लेने निकल गया, लेकिन मिट्ठू घबरा गया और कुछ समझ न आया। इनके छोटे बच्चे भूख से रोने लगे, लेकिन मिट्ठू घबरा गया। पहली बार मिट्ठू ने हिम्मत की, उड़ा और मुश्किल से दाने जमा किए और वापस आया। जब टीटू वापस आया तो वह हैरान रह गया। मिट्ठू बदल चुका था और जिम्मेदार बन गया था। इसके बाद दोनों मेहनत करने लगे और खुशी से रहने लगे।